भोपाल में प्राथमिक शिक्षक भर्ती को पूर्ण पारित करने को लेकर शिक्षक लगातार धरना प्रदर्शन कर रहे हैं। दरअसल चयनित शिक्षकों में से 8 महिला और 3 दिव्यांग शिक्षक लोक शिक्षा संचालन के सामने आमरण अनशन पर बैठ गए हैं। इन चयनित शिक्षकों की मांग है कि खाली पदों पर नौकरी दी जाए। वहीं गुना से आई हुई नेहा राठौर ने बताया कि पिछले 1 साल से लगातार भोपाल आ रही हैं। तो वहीं दूसरी ओर राजाराम बताते हैं कि उन्होंने बीजेपी कार्यालय के सामने प्रदर्शन कर 51,000 खाली पदों को भरने की मांग की, लेकिन उन्हें भगा दिया गया था। 51,000 की मांग पूरी न होने पर हम लोगों का आम धरना प्रदर्शन भूख हड़ताल 5 जून से चालू थी। आज 1 माह हो गया है। इसके उपलक्ष्य में हम लोग मांगे न मानने पर आज हमारा 5 जुलाई से आमरण अनशन है और हमारी मांगे जब तक पूरी नहीं होती हैं, आज हमारे 20 अभ्यर्थी आमरण अनशन पर बैठे हुए हैं। हमारी मामा जी से और माननीय शिक्षा मंत्री जी से गुहार है कि जब तक हमारी 51,000 प्राथमिक शिक्षक भर्ती 2020 में 51,000 पद की मांग पूरी नहीं होती है, तब तक हम लोग आमरण अनशन पर बैठे रहेंगे। कोई एक्शन नहीं ले रहे हैं। पिछले 1 साल से हम लोग आंदोलन कर रहे हैं और आज हमारी ये कंडीशन आ गई कि हम लोग आमरण अनशन पर बैठने के लिए मजबूर हो गए। हम क्या कर सकते हैं? आप हमारी बात को मामा जी तक पहुंचाएं, जिससे उनके कोई भी मंत्री जी आकर हमारी जानकारी ले, पूछें कि आपको क्या प्रॉब्लम है, आप किस लिए आमरण अनशन पर बैठे हुए हैं, और जिससे हमारी बात मामा जी तक पहुंचे। और हम चाहते हैं मामा जी प्राथमिक शिक्षक भर्ती 2020 में 51,000 पद करें। भारत जैसे विश्वविख्यात देश के लिए ये शोभा नहीं देता। हम चयनित शिक्षक आज रोड पर बैठे हुए हैं, ये पूरे भारत के लिए शर्मसार है, बहुत शर्म की बात है। और हमें जल्दी से जल्दी हमारा जो विद्यालय है वहाँ पर पहुँचाने का कष्ट करें।